मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं उसे जानकर आप चौंकने वाले हैं। सबसे पहले मूवीज में जब ज़ॉम्बी की आवाज निकालनी होती है तो उसे बनाने के लिए साउंड आर्टिस्ट खुद अपने मुंह से वो आवाज निकालते हैं। नेक्स्ट, मूवीज में जो हमें ऐसे बोन्स के टूटने की आवाज आती है उसे बनाने के लिए एक शिमला मिर्च को ऐसे पिचकाया जाता है। नेक्स्ट भाई, मूवीज में जो हमें हॉर्स के रनिंग की सेटिस्फाइंग आवाज सुनाई देती है उसे साउंड आर्टिस्ट कुछ ऐसे बनाते हैं। नेक्स्ट, मूवीज में जब एक्टर्स फाइट सीन करते हैं तो उस समय जो आवाज आती है उसे कुछ इस तरह बनाया जाता है।